रोल। हम लोग उत्तर प्रदेश के जनपद संभल में है। इस वक्त एक राष्ट्रीय नेता के रूप में और एक अपनी पहचान हिंदुत्व के रूप में की है। मेरे पास प्रवीण भाई तोगड़िया जी हैं। सर, जिस तरह से लगातार राम मंदिर का निर्माण किया गया है, एक सपना साकार हुआ है, अब आगे किस तरह से सपना देख रहे हैं और क्या कहना है इस बारे में? पहले तो राम जी का धनुष दिखाई देता था, अब सपनों में डमरू की आवाज और बांसुरी सुनाई दे रही है। इसलिए अयोध्या राम मंदिर की भांति काशी मथुरा भी बन जाएगा। सर, लगातार यूसीसी, एनआरसी और इसके अलावा और भी मुद्दे हैं उत्तराखंड में क्या जा रहा है, लेकिन मुस्लिम धर्मगुरु इसके खिलाफ चल रहे हैं। आपने कई जगह बयान भी दिया है, क्या बारे में कहना है सर यूसीसी के? भारत में पूरे देश में यूसीसी लागू होगा ही। जिनको 4 पत्नियां चाहिए वो अरबस्तान चले जाए। भारत में तो इस देश के हमारे कानून ही चलेगा।